अस्सलाम वालेकुम। आज जो आपको रेसिपी दे रही हूँ ना, पेशावरी कहवे की। सर्दियाँ हैं, सबके गले ख़राब हैं, मुरगन गज़ाएँ खाई जाती हैं, कुछ ना कुछ हो जाता है। अगर आपके साथ ऐसा कुछ है, आपके गले में खराश है, गला ख़राब है, तो आप ये पेशावरी कहवा बनाएं। इतने बेनिफिट है कि मेरा गला इतना ख़राब था कि जुबैदा आपा की नानी मेरी ख्वाब में आई, उन्होंने इसकी मुझे रेसिपी दी और ये कहवा मुझे पेशावर से मेरी एक फ्रेंड ने ला के दिया। इसके इंग्रेडिएंट्स हैं जी पेशावरी कहवे की कुछ पत्तियां और 3 अदद इलायचियां, अगर पाउडर तो वो यूज़ कर ले, और प्योर गुड़, वो लंदन का है। तो इसके लिए 2 गिलास पानी लेंगे। मैं 2 कप बना रही हूँ तो इसके लिए 2 गिलास हैं। तो ये बस इसके लिए गुड़ ही चाहिए होगा, कोई आपको शक्कर नहीं लेनी, कोई शुगर फ्री नहीं लेना। इसके लिए सबसे पहले मैंने 2 गिलास एक पैन में पानी डाला। ये मैंने कहवे के लिए ही रखा है पैन। और उसके बाद जब पानी गर्म हो जाता है तो साथ में ही अपनी पत्तियां जो कहवे की हैं हम वो डालेंगे। साथ में ही हम 3 अदद इलायचियां डालेंगे। अगर तो आपके पास पाउडर है तो प्लीज पाउडर डालिएगा। हमारे गले में इतनी खराश थी कि हमें इस कहवे की रेसिपी नहीं पता थी, तो जुबैदा आपा की नानी हमारी ख्वाब में आई। उन्होंने हमें ये ख्वाब में इसकी तरकीब बताई और हमें बोला कि बेटा, आपका गला इतना ख़राब है तो आप क्यों नहीं पेशावरी कहवा पीती। तो बस फिर हम उठ के हमने पेशावरी कहवा फाइंड किया, जो कि थोड़े दिन पहले ही कहवा खाने से पेशावर से हमें वो गिफ्ट आया। और इतनी अच्छी और मज़े की खुशबू और इसका क्या अरोमा है। इन सब चीज़ों को इकट्ठे मिक्स करके 3 से 4 मिनट फुल बॉयल वाटर पे हम कुक करेंगे। इसको बस हमने ज़्यादा कुक नहीं करना। ये आप देख रहे हैं, ये कलर हल्का हल्का ग्रीन ग्रीन सब आना भी स्टार्ट हो गया, क्योंकि ये प्योर पेशावर से आया हुआ है। तो बस देखें कितना अच्छा बॉयल आ रहा। उसमें मैंने थोड़ा सा शुगर ऐड कर दी, सॉरी शुगर नहीं, गुड़ ऐड कर दिया ताकि फ्लेवर आए। थोड़ा सा आप ऐड कर देंगे तो आपको नाइसली फ्लेवर आएगा। तो हमने इसमें शुगर नहीं ऐड की, हमने गुड़ ऐड किया। शक्कर नहीं ऐड की, गुड़। आपको हम यही कहते हैं कि आप भी गुड़ ही डालिएगा, और गुड़ से आपको सूदिंग मिलेगी। आपकी कफ आ रही है, आपको खांसी लगी हुई है, आपको बहुत ज़्यादा वो गले में कुछ खराश हो रही है, तो उसके लिए ये कहवा बेस्ट है। इसकी फैट बर्निंग है। आपने कुछ पार्टी में गए हैं, शादी में गए हैं, घर में आकर चंद एक पत्तियों से आप इतना हेल्दी कहवा बना सकते हैं चंद 2 रुपए में। चलें जी, ये देखें जी, एक जोश, एक खोलता हुआ पानी आपको दिख रहा होगा। तो ये पानी खोलना शुरू हो गया है, पत्तियां भी निकल के बन गई हैं, पत्ते बन गए हैं। मगर हमें ये नहीं पता कि जुबैदा आपा की नानी कैसे हमारी ख्वाब में आ गई। हम तो उन्हें जानते भी नहीं। चलें जी, बहर एनीवे, जुबैदा आपा आपकी नानी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारी ख्वाब में आने के लिए। बाकी आप लोगों की वीडियो जो हमारी लाइक कर रहे हैं उनके लिए थैंक यू। सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। ये देखें जी, एक जोश आ चुका है, बहुत अच्छा सा पानी को बॉयल। अब हम इसको कवर कर देते हैं। ये हमारे पास छोटा सा कहवा खाने का ही बर्तन है, छोटा सा, हम इसी में कहवा बनाते हैं। आप देख रहे हैं कहवा ऑलमोस्ट बन चुका है, बस थोड़ी स्टीम है। स्टीम हटेगी तो आपको कलर दिखाते हैं। ये देखिए ग्रीनिश एंड येलो सा प्योर कलर। बस हमने इसको 5 मिनट उसके दम में बनाया, आंच हमने बंद कर दी थी। तो फिर आप इसको इसी तरह बनाइएगा। ये प्योर पेशावर की ही रेसिपी है और जुबैदा आपा की नानी की। तो बस अब हम इसको सर्व करेंगे, इसको अपने कप्स में या अपने पेशावरी गिलासों में, जैसे भी आपका दिल है आप इसमें सर्व करें। तो क्या खूब मज़े की देखिए खुशबू आ रही है, किस तरह ये प्यारा सा कलर आ चुका है, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती। तो डेफिनेटली आप जाएं, चंद रुपए की पत्तियां खरीदें और कुछ गुड़ खरीदें और चंद एक इलायचियों से ये आप कहवा बनाएं। और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाइएगा ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आ सके। और हमारे पेशावर के जो फ्रेंड है, उन्होंने जो हमारे लिए लेकर आए ये पेशावर कहवा, उनके लिए भी बहुत बहुत थैंक यू। और दुआ में याद रखें, कहवा आप ज़रूर इंजॉय करें।
आपको मैंने कंप्लीट रेसिपी गाइड कर दी है। ऐसी रेसिपी आपको कोई नहीं किसी चैनल पे मिलेगी। और आपके सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत थैंक यू। हमें दुआओं में याद रखें और अपनी केयर करें। सर्दी बहुत हो रही है, तो चलें जी, हम आपसे इजाज़त लेते हैं। होपफुली आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।